Hello everyone, I am Momita and you are watching Heavenly Tasty Way। आज मैं आप लोगों के साथ दही परवल की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। ये एक बहुत ही कॉमन रेसिपी है, लेकिन मैं इसे बहुत ही इजी वे से और झटपट बनाऊँगी ताकि आपको भी इसे बनाने में ज़्यादा वक्त ना लगे और खाने में भी ये बहुत डिलीशियस होगा। आप इसे रोटी, पराठा या फिर प्लेन राइस के साथ भी खा सकते हैं। तो घर पे इसे ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए, शेयर कीजिए फ्रेंड्स एंड फैमिलीज़ के साथ और सब्सक्राइब करना भी ना भूलें एंड हिट द बेल बटन टू गेट द नोटिफिकेशन।